स्कॉर्पियो एन पिकअप ट्रक ट्रक बोल सकते हैं आप इसको। देखिए अभी तक ना इंडियन मार्केट में केवल दो ही गाड़ियां रूल कर रही थी, एक टोयोटा हाइलक्स और दूसरी इसूजू। हाइलक्स की कॉस्ट जो 30 लाख रुपए एक शोरूम थी और इसूजू की 19 लाख रुपए आसपास। बट चूंकि महिंद्रा हमेशा से पॉपुलर रही ही है कि कम प्राइस में अच्छा खासा प्राइस टैग वो लोग दे देते हैं, तो इस ट्रक का जो अनुमान होने वाला है वो काफ़ी ज़्यादा कम रखी जाने वाली है। इसमें आपको जनरेशन 2 एम हॉक इंजन मिलेगा, साथ ही साथ इसमें दो स्पेयर व्हील्स देखने को मिलने वाले हैं, स्नॉर्कल बाय कंपनी यानी कि आरटीओ की भी कोई दिक्कत नहीं है, उसी के साथ साथ रूफ कैरियर एंड ऊपर जो है बार लाइट्स भी लगाई गई हैं। तो काफ़ी सारी चीज़ें जो है आरटीओ पास्ड होने वाली है। एंड एक चीज और बता दूं कि धीरे धीरे इंडियन मार्केट में भी ऐसे ट्रक्स का प्रचलन काफी ज्यादा बढ़ने वाला है। तो यहां पे आप लोग देख सकते हो कितना ज्यादा बढ़िया ट्रक जो है महिंद्रा की तरफ से लॉन्च करा गया है। तो आप लोगों को कैसा लगा लिख के बताना जरूर। बाकी 2025 या 2024